نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق بعيد. أفعلينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. رواه البخاري. محترم ومقر سامعین کرام، آج عربی مہینے کی محرم الحرام کی 3 تاریخ ہے، یعنی عربی مہینے کے حساب سے جو اسلامی کیلنڈر میں جس کو پہلے مہینے میں شمار جس کو کیا جاتا ہے اس کی آج 3 تاریخ ہے، یعنی ہمارے سال کی شروعات ہوئے 3 دن ہو چکا ہے عربی کے حساب سے.
सन 1443 हिजरी है, 13 अगस्त सन 2021। बहुत से मुसलमानों को पता ही नहीं चलने पाता है कि कौन सा अरबी महीना कब आता है कब जाता है, ऐसा अक्सर होता है। इल्ला माशाल्लाह रमज़ान और ये हज के मौके पे एक आध महीने किसी को याद हो तो याद हो, वरना नॉर्मल आज मुसलमानों की हालत ये है कि उन्हें अरबी महीने के बारे में, अरबी तारीख के बारे में भूले से भी उनको पता नहीं होता। रमज़ान का महीना है तो उनको पता रहेगा, उसके बाद कौन सा महीना, उसके पहले कौन सा महीना, उसके दो चार महीने बाद कुछ भी नहीं मालूम होता है अक्सर। मैं सबको नहीं कह रहा हूँ, इल्ला माशाल्लाह। तो आप कहेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या, अगर हमको अरबी महीने ना मालूम हो कि कौन सा महीना आ रहा है कौन सा महीना जा रहा है। हम जनवरी फरवरी और नवंबर दिसंबर जानते हैं अच्छे से, उसकी तारीख भी हमको मालूम होती है, सब कुछ मालूम होता है, तो हमको प्रॉब्लम क्या है, हमारा कोई काम तो रुक नहीं रहा इससे। ये हो सकता है ऐसा कि नहीं हो सकता जवाब, ये कह देने से बात काफ़ी नहीं होगी, इसलिए कि हम और आप इस्लाम को मानने वाले हैं। हमारे इस्लामी साल का आगाज अरबी महीने से, मुहर्रमुल हराम के महीने से होता है और ज़िलहिज्जा पे जा करके ख़त्म होता है। इसके दरमियान जो कुछ 12 महीने हैं, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ फजीलतें रखी हैं। हम और आप क्या समझते मालूम है कि सिर्फ रमज़ान का महीना है, रमज़ान के महीने में अच्छी इबादत कर लें, बुराइयों से बचा लें तो हम कामयाब हैं। ये अक्सर मुसलमानों की सोच होती है। आइए मैं आपके सामने, जिसको मैंने खुतबे मसरूना के बाद आपके सामने पेश किया है, सूरह तौबा की आयत नंबर 36 है। إِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ 12 شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا 4 حُرُمٌ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ। اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12 ہے، 12 مہینے ہم جانتے ہیں، ये तादाद अल्लाह की नज़र में उसी दिन से जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन व आसमान को पैदा किया, यानी जिस दिन से दुनिया का आगाज़ किया है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब में लिखी हुई चीज़ है, इसमें कोई कभी कोई फेरो बदल नहीं कर सकता है। फिर आगे अल्लाह ये फरमाता है मिन्हा अरबातुन हुरुम, ऐ मुसलमानों तुम्हें मालूम होना चाहिए इन 12 महीनों के अंदर 4 महीने ऐसे हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत ज्यादा मुकद्दस बना दिया है। ये हुर्मत वाले महीने हैं, ये मुबारक वाले महीने हैं मेरे प्यारे साथियों। फिर अल्लाह फरमाता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, लिहाजा जब ये 4 महीने तुम्हें मालूम हो जाए तो इन 4 महीनों के अंदर अपनी जानों के ऊपर तुम जुल्म ना किया करो। मैं आपको बताऊंगा भी, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये 4 महीने हैं कौन से, ठीक है ना, तभी ना पता चलेगा कि किसमें हमको बुराई से बचना है। खासतौर से रमज़ान की बात इसमें नहीं होगी, रमज़ान को छोड़ करके 4 महीने की बात होगी। आइए इस आयत करीमा की ताईद में सही बुखारी की हदीस देख लेते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया अस्सनतु इतना अशरा शहरन, साल में टोटल 12 महीने हुआ करते हैं, मिन्हा अरबातुन हुरुम, 4 महीने इन 12 महीनों में हुर्मत वाले मुकद्दस वाले महीने हुआ करते हैं जिनकी ताज़ीम बहुत ज्यादा है। सलातुन मुतवालियात, 3 महीने कंटिन्यू हैं, मुसलसल हैं, पैदर हैं, ज़ुल्क़ादा ज़ुल्हिज्जा वल मुहर्रम व रजब मुज़र अल्लज़ी बैन शाबैन अल्लज़ी बैन जुमादा व शाबैन, यानी ज़ुल्क़ादा के महीने, ज़िल्हिज्जा के महीने और मुहर्रम के महीने, ये 3 महीने लगातार आया करते हैं। समझाऊँ आपको, 11 और 12 जो नंबर के महीने आते हैं इस्लाम में, इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से, ज़ुल्क़ादा और ज़िल्हिज्जा, ये 11वां और 12वां महीना है, ये हो गए 2 लगातार लास्ट अच्छे। और जो शुरू का महीना है मुहर्रम, जब 2 ख़त्म हो जाएंगे तो जब ये शुरू होगा तो इसके बाद कंटिन्यू तो हो जाएगा ये, और बीच में एक है रजब, रजब का महीना, ये 4 महीने हो गए। अल्लाह फरमाता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, ये 4 महीने जब तुम्हें मालूम हो जाए इसकी वजाहत हमारे नबी तुम्हें करके बता देंगे, और नबी ने सही बुखारी के हदीस में हमको करके बता दिया है। अब हमें क्या करना है, अल्लाह फरमाता है इनमें तुम अपने नफ्सों पे जुल्म ना करो। देखिए वैसे तो जुल्म करना 12 महीने में मना है, लेकिन खास तौर से ये 4 महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इससे मना किया है। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि ये जुल्म क्या चीज़ है, अल्लाह किस चीज़ से मना कर रहा है, इन 4 हुर्मत वाले, इन 4 मुबारक, इन 4 मुकद्दस महीनों में अल्लाह किस चीज़ से मना कर रहा है, ये जुल्म क्या चीज़ है।
इस जुल्म से दो चीजें मुराद हो सकती हैं। एक तो यह है कि इन चार महीनों में तुम कत्लो कताल, खुरेजी और जंग नहीं करोगे, लड़ाई झगड़ा नहीं करोगे, एक चीज। और दूसरा इससे मुराद यह हो सकता है, यह भी इससे मुराद है कि इनमें तुम खास तौर से अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी मत करना। नाफरमानी तो आपको 12 महीने नहीं करनी है, लेकिन खास तौर से जब ये 4 महीने आ जाएं तो इन चारों महीनों में तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी से और ज्यादा बचने की, अपने आप को उसे महफूज रखने की जरूरत है। अब एक मुसलमान को पता ही नहीं चलता है कि ये महीने कब आए कब गए, होता है ना कि नहीं होता है, कुछ पता है इंसान को, नहीं पता चलता है। अफसोस है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अरबी जो महीने बताए उनमें, जो मुकद्दस वाले महीने, उनमें आपको नेकियां ज्यादा करनी है, उनमें ज्यादा गुनाह नहीं करने हैं, खास तौर से जंगो जिदाल और कत्लो खरेजी से अल्लाह ने उसमें मना किया है। हमें जब पता चलेगा तब ना उससे हम फायदा उठाएंगे। इसीलिए कहते हैं कि इस्लाम की तालीम को जानना भी बड़ा जरूरी है इस्लाम की, इंसान की जिंदगी में। अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह की नाफरमानी से मना करता है, जानते हैं, इसलिए कि नाफरमानी करने से इंसान के दिल पर जंग लग जाता है, उसके दिल पर जाकर के वो सियाह नुक्ता बैठ जाता है, जिसकी वजह से उसका दिल जंग आलूद हो जाता है। और इसी चीज का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में कर रहा है, उठाओ सूरह मुत्तफिफीन, अल्लाह फरमाता है कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इन लोगों के बुरे अमाल की वजह से इनके दिलों पर जंग लग चुका है, सियाह नुक्ता लग चुका है। यानी जब किसी के दिल पे सियाह नुक्ता लग जाए, उसके दिल पे मोहर लगा दी जाए, जंग लग जाए, तो फिर उसके अंदर कोई अच्छी चीज दाखिल ही नहीं हो सकती है। इसी चीज को अल्लाह के नबी ने एक हदीस के अंदर बयान किया, तिर्मिजी की हदीस है, और अल्लामा अल-बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को हसन करार दिया है। हदीस क्या है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब भी कोई मोमिन बंदा कोई गुनाह का काम करता है, जब कोई मोमिन किसी भी गुनाह का काम करने लगता है, तो उस मोमिन बंदे के दिल पर एक सियाह और काला बल एक नुक्ता लग जाता है। अगर वो मोमिन बंदा उससे तौबा कर लेता है, उस गुनाह को छोड़ देता है, तो उस आदमी के दिल को साफ कर दिया जाता है, उसके दिल को जंग से धो दिया जाता है। लेकिन अगर वो यही गुनाह कंटिन्यू करते रहता है, मुसलसल वो ये गुनाह करता है, उसे तौबा नहीं करता है, तो ये सियाही उसके दिल पे बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, यहां तक कि उसका पूरा दिल सियाह और काला पड़ जाता है। और अल्लाह के नबी फरमाते यही वो सियाही है, यही वो जंग है, यही वो रैन है, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में किया है। फरमाया अल्लाह के नबी ने कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इनके दिलों पे इनके बुरे अमाल की वजह से जंग लग चुका है। यानी जब किसी आदमी का दिल जंगालूद हो जाए, तो उस आदमी के दिल में अच्छाइयां दाखिल नहीं हो सकती हैं, वो इंसान फिर बुराइयों का शैदाई हो जाता है और बुराइयों का रसिया होकर के रह जाता है। एक चीज और है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी से इंसान की जिंदगी में चैन और सुकून खत्म हो जाता है, समझ रहे, अभी मैं नाफरमानी पर चल रहा हूं। इंसान की जिंदगी से जो सुकून होता है ना, जो चैन उसको मिलना चाहिए, वो चीज उसकी जिंदगी से खत्म हो जाती है और उसकी जिंदगी परेशान हाल होकर के रह जाती है। आइए कुरान पाक उठाते हैं, अल्लाह फरमाता है वमन अअरज़ अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन ज़ंका, जो भी आदमी मेरे जिक्र से राज करेगा, मेरी नफरमानी करता रहेगा, मेरी बात को नहीं मानेगा, फइन्ना लहू मईशतन ज़ंका, हम उसकी जिंदगी को दुश्वार कर देंगे, उसकी जिंदगी को तंग कर देंगे। وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, और ऐसे बंदे को कयामत के दिन अंधा करके उठाएंगे। यानी दुनिया में आपकी आंख की बिनाई थी, आपकी आंख की बिनाई को छीन करके अल्लाह उठाएगा। ये बंदा जाएगा, इसको महसूस होगा कि हमारी आंख की बिनाई कहाँ गई, ये आदमी एतराज करने लगेगा अल्लाह से, قال ربي لما حشرتني أعمى, आए मेरे परवरदिगार, मैं तो दुनिया में देखने वाला बंदा था, मेरी आंख की बिनाई दुनिया में मौजूद थी, आज तूने हमको अंधा करके क्यों उठाया है। लिमा हशरतनी आमा, फिर अल्लाह जवाब दे देगा, काल कदालिका अतका आयातुना फनसीता, आए मेरे बंदे तुम उसे सवाल करता है, सुन दुनिया में हमारी निशानियां हमारी आयतें तेरे पास आया करती थी, हमारी निशानियों को तू भुला दिया करता था। वकदालिकल यौम तुमसा, और आज तुमसे सवाल करता है, ऐ मेरे बंदे तूने दुनिया में मेरे फरमान को भुलाया, आज तुझे भी भुला दिया जाएगा। ये तो कुरान बता रहा है।
ये कुरान की आयतें हमें चीख चीख करके इस बात की दावत दे रही हैं कि अल्लाह की नाफरमानी अगर हमने नहीं छोड़ी, और ख़ास तौर से इन हुरमत वाले महीनों में, तो तैयार रहना अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ के लिए। हमें पता होना चाहिए कि वो महीने कौन है। मेरे भाइयों, मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि आप इस्लामी तालीम के करीब आओ, आप अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ाओ, मना नहीं कर रहा हूँ, डॉक्टर बनाइए, इंजीनियर बनाइए, सब कुछ, अल्लाह करे कि आपका बेटा दुनिया में सबसे कामयाब इंसान बन सके, लेकिन खुदा के वास्ते उन्हें दीनी तालीम से जोड़ करके रखो। जब दीनी तालीम आपके बच्चे हासिल करेंगे, तब उन्हें मालूम होगा कि दीन क्या है, इस्लाम क्या है, ये सारे महीने क्या है, किस महीने में क्या करना है, कौन सा अमल क्या कुरान कहता है, क्या हदीस कहती है। अब आइए इस मुहर्रम के बारे में आते हैं। इसमें हमारे बहुत से अपने आप को मुसलमान कहने वाले, मेरे जुमले पे गौर करना, अपने आप को बहुत से लोग जो मुसलमान अपने आप को समझते हैं, वो इस महीने में नौहा और मातम भी करेंगे। कब? 10 मुहर्रम को, या 3 तारीख है ना, 7 दिन के बाद, मेरा ख्याल है कि अगले जुमा को शायद 10 मुहर्रम की तारीख होगी। वो नौहा करेंगे, मातम करेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे और अपने आप को सबसे बड़ा मुसलमान समझेंगे। अच्छा, एक बात और बताऊँगा आपको, कुछ मुसलमानों को तो ख़ास तौर से ये पता भी नहीं होता है कि 10 मुहर्रम के दिन जो हमारे शिया हजरात मातम करते हैं, नौहा करते हैं, जिस दिन हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई, और उसी दिन हम लोग क्या करते हैं, आशूरा का रोज़ा भी रखते हैं। जानते कि नहीं जानते हैं? 9 तारीख 10 तारीख का रोज़ा रखते कि नहीं रखते मुहर्रम में? तो उसी दिन हमारा रोज़ा भी है, उसी दिन हमारे शिया भाई, शिया हजरात मातम करते हैं, नौहा करते हैं हज़रत हुसैन की शहादत पर, अपने सीने को चाक करते, गिरबान को चाक करते और फाड़ते पीटते अपने आप को। तो कुछ लोगों को तो ऐसा लगता है, और सुना भी बहुत से लोगों को, कि शायद इस रोज़े का ताल्लुक जो कुछ मातम करते हैं ये इन्हीं चीज़ों से हैं। हकीकत में उनको इल्म ही नहीं होता है कि हमारे रोज़े किस बुनियाद पर रखे जाते हैं और ये लोग मातम करते हैं वो किस बुनियाद पर। तो जो उनका मातम है वो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत की वजह से है, वो अब उसमें मातम करते हैं। और जो हमारा रोज़ा है ना, ये हम और आप जो इसमें रोज़ा रखते हैं, इसका उससे कोई भी ताल्लुक नहीं है। बात समझिएगा, कुछ लोग समझ ही नहीं पाते इसको, लगता है कि दिन एक है तो कुछ मिलाप होगा बात एक में, जबकि उनके उस मातम से, उस हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के दिन से हमारे इस रोजे का कोई ताल्लुक नहीं होता है। एक सही बुखारी के हदीस से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में गए तो यहूदियों को देखा कि वो 10 तारीख को रोज़ा रखते हैं, मुहर्रम की ये जो चल रहा महीना इसमें रोज़ा रखते हैं वो 10 तारीख को। आपने उनसे सवाल कर लिया, अरे यहूदियों तुम 10 तारीख का रोज़ा क्यों रखा करते हो? यहूदियों ने जवाब दे दिया कि 10 मुहर्रम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम को फिरौन और उसके लश्कर से निजात दिया था, लिहाजा उसी शुक्राने की बिना पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस दिन का रोज़ा रखा था, और उसी बिना पे हम सारे लोग भी रोज़ा रखा करते हैं। यानी यहूदी या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले उनके उम्मती लोग हैं। जब अल्लाह के नबी उनका ये उनकी ये बात को सुना, आप कहने लगे फनहनु अहक व औला बिमूसा मिनकुम। उठाओ सही बुखारी, अल्लाह के नबी फरमाते हैं तुम इस 10 मुहर्रम का रोजा इस बिना पे रखते हो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शुक्राने के तौर पे रोजा रखा हुआ है, तो हम तुमसे ज्यादा मूसा के हकदार हैं कि हम इस दिन का रोजा रखेंगे। आपने 10 दिन का रोजा रखा, और सही मुस्लिम की हदीस में, ये सही बुखारी की हदीस होगी, सही मुस्लिम की हदीस में है कि जब अल्लाह के नबी ने रोजा रखा तो आकर के अल्लाह के नबी ने बताया कि अल्लाह के नबी इस दिन की ताजीम तो यहूदी भी करते हैं। तब आपने फरमाया फ़ाइदा कान अल आमुल मुकबिल इंशाअल्लाह सुमनल सुमना अत्तासे अलियोम अत्तासे, जब अगला साल आएगा, इस बार तो हमने 10 तारीख का रोज़ा रखा है, अगर अगला साल इंशाअल्लाह मिल जाएगा हमको तो उस बार हम 9 का भी रोज़ा रखेंगे, 9 और 10 दोनों का। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्लिम के हदीस है कि वो महीना आने से पहले ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया और आप रोज़ा नहीं रख सके, लेकिन आपकी ख्वाहिश थी कि हम वो रोज़ा रखेंगे। इसी बिना पे हम मुसलमान 10 का रोज़ा रखते हैं और 9 का भी रखते हैं। और बहुत सी सही हदीसों में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि खालिफुल यहूद, तुम रोज़ा रखो लेकिन यहूद की मुखालफत करो, वो सिर्फ 10 तारीख का रखते हैं, अगर तुम्हें रखना है तो 10 के साथ या तो 9 को मिला लो या 10 के साथ 11 को मिला लो, समझ रहे हैं, उनकी मुखालफत की वजह से। तो पता चल गया कि 10 तारीख का रोज़ा हम लोग मुहर्रम में क्यों रखते हैं, 9-10 का, हज़रत मूसा ने शुक्राने के तौर पे अल्लाह का रोज़ा रखा था, फिरौन से अल्लाह ने उनको बचाया था। यहूदी ने कहा कि यहूदियों ने कहा कि हम इसी बिना पे रखते हैं, अल्लाह के नबी ने कहा कि हम ज़्यादा हकदार हैं तुमसे, हम भी रोज़ा रखेंगे, लेकिन आपने उनकी मुखालफत की वजह से 9 का या 11 का रोज़ा मिलाने को कहा है। तो ये बात क्लियर हो गई कि उनके मातम से, उनके इन सारी चीज़ों से अल्लाह के नबी के इस रोज़े का कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि अल्लाह के नबी सही बुखारी के अंदर ये इशारा फरमा रहे हैं,
لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَتَمَ الْخُدُودْ وَشَقَ الْجُيُوبِ وَدَعَا بِدَعَوَ الْجَاهِلِيَّةِ رواہ البخاری۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ نے ارشاد فرما جائے، جو آدمی اپنے گالوں پہ تماچے مارتا ہے، اپنے گریبان کو چاک کرتا ہے، پھاڑتا ہے اور وہ جاہلیت والی پکار لگاتا ہے، تو اس آدمی کا محمد رسول اللہ کی اس دین سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا ہے۔ یعنی جتنے بھی ماتم کرنے والے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث بتا رہی ہے کہ ان کا اس دین سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ ہے حقیقت۔ اچھا، اسی محرم کے مہینے میں کئی چیزیں، اصل میں کئی یادیں جڑی ہوئی ہیں اس محرم کے مہینے سے۔ اسی محرم کے مہینے میں خاص طور سے ہمارے یہ شیعہ حضرات جو ہے صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ آپ جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر گالی دیتے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو نام لے لے کر کے گالیاں دیتے ہیں۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری ہم تمام مسلمانوں کی ماں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی گالی دی جاتی ہے۔ اس میں یہ لوگ وہ ہیں جو اپنے آپ کو سب سے بڑا مسلمان سمجھتے ہیں۔ آپ ذرا غور کریں، اللہ کے نبی نے کبھی فرمایا تھا، اٹھاؤ صحیح بخاری کی حدیث، لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدہ لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ۔ اللہ کے نبی نے تمام دنیا کے لوگوں کو یہ بتا کر کے اعلان کر دیا ہے، اے لوگوں، یہ جو میرے ماننے والے، میرے صحابہ میری زندگی میں موجود ہیں، جن کو ہم صحابہ کے نام سے جانتے ہیں، لا تسبوا اصحابی، تم میرے صحابہ کو پوری زندگی میں کبھی الٹے سیدھے الفاظ سے نہ پکارنا، کبھی گالی نہ دینا۔ اے اللہ کے نبی، آپ اتنا سختی کے ساتھ یہ منع کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو یہ کہنے کی کیا ضرورت پڑی؟ جواب ملتا ہے، فوالذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں محمد رسول اللہ کی جان ہے، لو انفق احدکم مثل احد الذهب، اگر تم میں سے کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچہ کر ڈالے، اللہ کے راستے میں وہ صدقہ کر ڈالے، ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، اگر میرا کوئی صحابی آدھی مٹھی یا ایک مٹھی جو یا گیہوں یا کوئی بھی چیز خرچہ کر دیتا ہے اور تم میں سے کوئی آدمی پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچہ کر ڈالے، اس کے برابر ہے نہیں پہنچ سکتا ہے۔ کتنا؟ ایک صحابی، ایک مٹھی جو یا گیہوں، ایسے اتنا سا یا آدھی مٹھی تھوڑا سا اللہ کے راستے میں اسے دے دیا ہو، اور ہم اور آپ مل کر پوری زندگی میں احد پہاڑ، معلوم ہے کتنا بڑا ہے نا، جا کر پتا کریے رب، اس پہاڑ کے برابر سونا خرچہ کر ڈالیے، تو کیا ہم ان سے آگے نکل سکتے ہیں؟ فرمایا کہ اگر کوئی صحابی آدھی مٹھی جو یا گیہوں خرچہ کر کے گیا ہے، تم ان کے اس مقام تک بھی نہیں پہنچ سکتے ہو۔ یہیں سے ایک بات کہوں، صحابہ کا یہ مقام ہے کہ ان کے آدھی مٹھی کے برابر ہمارا احد پہاڑ نہیں ہو سکتا۔ اسی سے یہ بات بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ صحابہ کے مقابلے میں پوری دنیا کے اماموں کو ملا لو، تمام مولویوں کو ملا لو، تمام مفتیوں کو ملا لو، ایک صحابی کو ترازو کے ایک پلے میں رکھ دو، دنیا کے ایکس وائی زیڈ سارے لوگوں کو، سارے عالموں کو، سارے اماموں کو ایک پلے میں رکھ دو، صحابی کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ معلوم ہے نا، کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے ہیں؟ ہم اور آپ جتنے بھی، کوئی امام، کوئی مرشد، کوئی پیر، کوئی مسلمان، کوئی متقی، کوئی حاجی، کتنا بھی بڑا ہو، سونا خرچہ کر دے وہ پہاڑ کے برابر، ایک صحابی آدھی مٹھی ایسے سے گیہوں یا جو خرچہ کر دے، صحابی کا مقام زیادہ ہوگا۔ تو اگر سارے مسلمان مل کر کے ایک طرف ہو جائیں، ایک صحابی ایک طرف ہو جائے، تو اس صحابی کا مقام تمام لوگوں سے اونچا ہوگا۔ اور رہے بھی کیوں نہ، اللہ رب العالمین قرآن میں اعلان کرتا ہے، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، یہ صحابہ کی جماعت ایسی جماعت ہے، اللہ رب العالمین تو ان سے راضی ہو چکا ہے، و رضوا عنہ، یہ سارے لوگ بھی اللہ سے راضی ہو چکے ہیں۔ بھائی، جنت کی سرٹیفکیٹ اللہ نے دنیا ہی میں ان کو دے دی ہے، ہائی کوئی اور صحابی کے علاوہ جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جنت میں جانے گا ہی جائے گا، کہہ سکتے ہیں؟ نہیں کہہ سکتے۔ صحابی کو چھوڑ کر کسی اور آدمی کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ صحابہ کے بارے میں تو قرآن چیخ کر کے کہتا ہے کہ یہ سارے لوگ تو راضی کیے ہوئے، اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے، یہ جنت میں جانے والے کنفرم ہیں، لیکن کسی اور آدمی کے بارے میں، کسی اور امام کے بارے میں، کسی اور عالم کے بارے میں، کسی اور مفتی کے بارے میں، کسی پیر، کسی مرشد کے بارے میں آپ یہ گارنٹی نہیں دے سکتے ہیں۔ یہ ہو گئی صحیح بخاری کی حدیث۔ اور ایک صحابی نے ایک بار اللہ کے نبی سے سوال کر لیا کہ اللہ کے نبی، تمام لوگوں میں کون سے لوگ سب سے زیادہ افضل ہیں، سب سے بہتر، سب سے بیٹر لوگ کون سے ہیں؟ ایک ہوتا ہے گڈ، ایک ہوتا ہے بیٹر، ایک ہوتا ہے بیسٹ، سب سے بیسٹ کون لوگ ہوں گے؟
अल्लाह के नबी ने फरमाया करुनी तुम लदीना यलूनहुम तुम लदीना यलूनहुम। ये सही बुखारी की हदीस है। सारी हदीसें में सही बुखारी, सही मुस्लिम और तिर्मिजी की एक हदीस मिला के सामने पेश की। सारी हदीसें अल्हम्दुलिल्लाह सही हैं। तो आपने फरमाया कि सबसे बेहतरीन ज़माना जो मेरे साथ रहने वाले मेरे सहाबा का ज़माना है, उसके बाद वो लोग जो इनसे मिले हुए होंगे, उसके बाद वो लोग जो इनसे मिले हुए होंगे, यानी सहाबा, फिर ताबईन, फिर तबा ताबईन, ये सारे लोग सबसे अफजल हैं। और अल्लाह के नबी ने एक सही मुस्लिम की हदीस में और इशारा फरमाया था कि जिस तरीके से ये सितारे आसमान के लिए बका का काम करते हैं, ये इनके लिए अमान है जब तक सितारे आसमान में मौजूद है, जब तक आसमान बाकी रहेगा। वरना आप जानते हैं कि क़यामत के दिन जब सितारे टूट टूट करके गिरना शुरू हो जाएंगे तो आसमान फट जाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये सितारे आसमान के लिए अमान हैं, जब सितारे झड़ जाएंगे तो फिर आसमान भी फट जाएगा, और मैं अपने सहाबा के लिए अमान हूँ, यानी जब तक मैं दुनिया में जिंदा हूँ मेरे सहाबा महफूज हैं, उन पर कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं आने वाली है। लेकिन जब मैं इंतकाल कर जाऊँगा, जब मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा, तो मेरे सहाबा पर भी वो चीज आ जाएगी जिसका उनसे वादा किया गया है, और मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए अमान है जब तक ये सहाबा इस दुनिया में जिंदा रहेंगे। उस वक्त तक तो कोई बहुत बड़ा फितना पैदा नहीं होगा, लेकिन उसके बाद फिर मुसलमानों के ऊपर इनके जाने के बाद बहुत बड़ी बड़ी आजमाइशें आने वाली हैं। और इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सही मुस्लिम की शरह करते हुए, उसकी तशरीह करते हुए, उसका विस्तार करते हुए लिखा है कि जब सितारे क़यामत के दिन टूट जाएंगे तो आसमान भी फट जाएगा, और जब अल्लाह के नबी इस दुनिया में जिंदा थे उस वक्त सहाबा पर कोई बहुत बड़ी बला और आजमाइश नहीं आई थी। अल्लाह के नबी जैसे इस दुनिया से गए उन पर आजमाइशों का सिलसिला आ गया। सहाबा जब तक दुनिया में जिंदा थे मुसलमान महफूज थे, जब तक सहाबा थे मुसलमान सेफ थे, उन पर कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो रही थी। जैसे सहाबा दुनिया से चल बसे उसके बाद मुसलमानों पर फितने खुल गए, मुसलमानों में तमाम तरह की बिदातें ईजाद हो गई, नई नई खुराफातें इनके अंदर ईजाद हो गई, और इनके अंदर इंतशार और इख्तलाफ और आपस में यकजहती की कमी नजर आने लगी। ये इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने जो हदीस पेश की है, इमाम नवी ने उसकी तशरीह करते हुए ये बात यहाँ पे कही है। ये सहाबा को आजकल गालियाँ देते हैं, तो सहाबा कौन है आपको पता चल गया। आइए कुरान की एक आयत और देख लेते हैं। मुहम्मद रसूलुल्लाह والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد اللہ کے رسول ہے یہ اللہ فرما رہا ہے والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم یہ جو محمد رسول اللہ کے ساتھی ہیں یہ سارے کے سارے لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ کافروں کے اوپر بہت زیادہ سختی کرنے والے ہیں رحماء بینہم ये आपस में मुसलमानों के ऊपर एक दूसरे के ऊपर बहुत ही ज्यादा रहम व करम करने वाले हैं। आज हम मुसलमानों का हाल यह है, हमें अगर किसी से सबसे ज्यादा दिली नफरत है तो हमारा मुसलमान भाई, और मुसलमान भाई की बात क्या करें, हमारे घर में हम एक दूसरे भाई से सबसे ज्यादा नफरत करते हैं। पूरे समाज, पूरे मुआशरे, पूरे मुल्की पैमाने, स्टेट लेवल की बात हम क्या करें, पूरे वर्ल्ड लेवल की बात क्या करें, एक घर में अगर हमारा भाई है तो सबसे ज्यादा हमारे दिल में उसके लिए नफरत पैदा है। अल्लाह फरमाता है कि ये सहाबा ऐसे थे जिनके दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक दूसरे के लिए रहमत डाली हुई थी, वो एक दूसरे पर रहम करम करने वाले थे। एक मिसाल आपको दूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना हिजरत करके गए तो हज़रत अब्दुलरहमान बिन औफ भी जब वहाँ पर गए थे तो उनके पास कोई चीज़ नहीं थी। हज़रत अब्दुलरहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सही बुखारी सही मुस्लिम के हदीस है, हज़रत साद को अल्लाह के नबी ने बुलाया, कहा इधर आओ, ये अब्दुलरहमान बिन औफ है, आज से तुम्हारे साथ रहेंगे, खाएंगे पियेंगे, ये तुम्हारे दीनी भाई हैं। बस इतना कह करके अल्लाह के नबी चले गए थे। जानते हैं ये हज़रत साद बिन रबी हज़रत अब्दुलरहमान बिन औफ के पास जाते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा, कहने लगे हैं मेरे भाई अब्दुलरहमान, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि अल्लाह के नबी ने हमें और तुम्हें एक दूसरे का भाई करार दिया, आज से तुम मेरे दीनी भाई हो, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें अपनी ज़मीन और जायदाद में हिस्सा दे दूँ। ये किसकी बात हो रही है, सिर्फ अल्लाह के नबी ने उनका अपना दीनी भाई करार दिया था। कहने लगे हैं मेरे भाई, मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी पूरी प्रॉपर्टी को दो हिस्सों में डिवाइड कर देता हूँ, दो हिस्सों में अपनी पूरी जायदाद को मैं तकसीम कर देता हूँ, आधा मैं अपने पास रखता हूँ, आधा मैं तुम्हें दे देता हूँ। और आगे का जो उनका जुमला था, हम मुसलमानों के पैर के नीचे से तो जमीन ही खिसक जाए। कहने लगे, जानते हो मैंने दो दो शादियाँ की हैं, दो औरतों से मैंने शादियाँ करके रखी हैं। आए मेरे भाई अब्दुलरहमान, तुम मेरे साथ मेरे घर पे चलो, मेरी दोनों बीवियों को अपनी आंखों से अपनी नजरों से देख लेना, मेरी जो बीवी तुम्हें ज्यादा पसंद आए, तुम्हें जो ज्यादा खूबसूरत लगेगी, तुम मुझे बता देना कि मेरी फला बीवी तुम्हें अच्छी लगती है,
मैं उसको तलाक दे देता हूँ, मैं उसको छोड़ दूंगा, और जब वो इद्दत गुजार लेगी तो तुम उससे शादी कर लेना। ये जज्बा है नबी अकरम की ज़बान मुबारक से एक अल्फाज सिर्फ निकले थे, आज से ये तुम्हारे दीनी भाई हैं, तुम इनका ख्याल करना, इनका तुम देख रेख करना। जज्बा ऐसा हुआ कि अपनी जमीन और जायदाद को भी देने को तैयार, अपनी बीवी भी देने को तैयार। आप इस जुमले पे गौर करें, उन्होंने ये नहीं कहा था कि दो बीवियां हैं, एक को तलाक देता हूं, आप शादी कर लेना। नहीं, तुम दोनों को देखो, तुम्हें जो ज्यादा पसंद आए तुम बताना, मैं उसी को तलाक दूंगा। ये नहीं कि मैं अपनी मर्जी से जो हमको पसंद ना हो उसको दे दूं, नहीं। ये जज्बा था सहाबा का। हमें इन सहाबा के जज्बा को समझने की जरूरत है। रुहमा उबैदहुम अल्लाह फरमाता है, ये आपस में एक दूसरे पर ऐसा रहम करने वाले थे, और आज तो हम मुसलमानों के हालात पर रोना क्या रोएं। हम एक मुसलमान भाई एक दूसरे मुसलमान से आज इतने तकलीफ में है कि हमें दूसरों से कहते हुए शर्म आती है। आज मुखालिफिन को पता है कि ये मुसलमान कभी एक नहीं हो सकते। जानते हैं अरब वालों को अरबी में एक मकूला कहना पड़ा है, मैं आपको बताऊं ट्रांसलेट करके, इत्तफ़क़ू अला अल्ला यत्तफ़िक़ू। मुसलमानों का इस बात पर इत्तेफाक हो गया है, ये मुसलमान इस बात पर गोया कि एग्री हो चुके हैं कि ये कभी एक नहीं हो सकते। जानते हैं ये गैरों को भी मालूम है, ये उनको मालूम है कि अहले हदीस है, ये देवबंदी है, ये सुन्नी है, ये फला है, ये डका है। अगर इसको हम तकलीफ पहुंचाएंगे तो फला नहीं दौड़ेगा, फला के ऊपर हम कोई जुल्म करेंगे तो फला खामोश रह जाएगा। मेरे भाइयों, यही वजह है, सबसे बड़ी वजह यही है कि आज हम हिंदुस्तान में इस तरीके से मारे उछले जा रहे हैं। अगर हम अपनी ताकत को पहचान लें, आप कुरान और हदीस की मानने वाले, हम एक अल्लाह को मानने वाले, एक रसूल को मानने वाले, और इख्तलाफ का आलम यह है कि आज हम उनकी मजलिसों में बैठना गवारा नहीं करते हैं, वो हमारी मजलिसों में बैठना गवारा नहीं करते हैं। और कुछ उलमा आपको ऐसे मिल जाएंगे जो मिंबर रसूल पर खड़े होकर के एक दूसरे से सलाम ना करने की तलकीन करेंगे, तुम उससे सलाम करोगे तुम्हारा निकाह टूट जाएगा, तुम्हारा ईमान खराब हो जाएगा। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अल्लाह के नबी ने तो ये पैगाम दिया था कि तुम आपस में एक दूसरे के साथ ऐसे रहना कि फिर तुम एक दूसरे से कभी जुदा नहीं हो सकते, क्योंकि वक्त कम है। एक हदीस में ऐसा चाहता हूँ आपके सामने पेश करूँ, अल्लाह के नबी ने फरमाया था सही बुखारी की हदीस, मसलुल मुमिनीन फी तबादुहिम व तराहुमहिम व तआदुफिहिम मसलुल जसदिल वाहिद। जानना चाहते हो कि मुसलमान क्या होते हैं? अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, मोमिनों की मिसाल आपस में प्यार करने के सिलसिले में, उल्फत के सिलसिले में, मोहब्बत के सिलसिले में, तीन तीन अल्फाज अल्लाह के नबी ने इस्तेमाल फरमाया, एक लफ्ज़ कह देते तो काफी था। प्यार करने के सिलसिले में, उल्फत करने के सिलसिले में, मोहब्बत करने के सिलसिले में, मसलल जसदिल वाहिद, एक ही बॉडी की मानिंद, एक जिस्म की तरीके से, इदस्तका मिनहु उदुन, जिस्म के किसी भी एक पार्ट को तकलीफ होती है, तदाअलहु सायरुल जसद बिस्सहरी वल उम्मा, तो सारा का सारा बॉडी बेकरार हो जाता है उसके लिए। होता क्यों होता है? आपकी आंख में दर्द है, आपका पूरा जिस्म रात भर नहीं सोएगा जब तक कि आंख की तकलीफ सही ना हो जाए। पेट में दर्द है, सर में दर्द है, ऐसा नहीं होगा कि सर तकलीफ महसूस करे पूरी बॉडी सो जाए। कभी ऐसा हुआ आपके साथ? नहीं होगा। अल्लाह के नबी यही बता रहे हैं कि जैसे जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है, सारे पार्ट सारे अंग उसकी तकलीफ को महसूस करते हैं, उसका साथ देते हैं। इसी तरीके से दुनिया में बसने वाले किसी मुसलमान को तकलीफ हो जाए तो सारे मुसलमानों को बेकरार हो जाना चाहिए। क्या हम ऐसा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? ये चंद बातें थी जिसको हमने आपके सामने अर्ज़ किया। इंशाल्लाह बाकी बातें आपके सामने एक दूसरे में पेश की जाएंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि परवरदिगार हम तमाम मुसलमान भाइयों को इस मुहर्रमुल हराम के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ करने की तौफीक अता फरमाए। हमारे जो बहुत सारे मुसलमान भाई बहके हुए हैं, तमाम तरह के खुराफाते, ढोल ताशे, ये सारे काम वो जो नेकियां समझ के कर रहे हैं, अगर उनको पता चल जाए कि ये बुराई का काम है तो उसके करीब नहीं जाएंगे। लेकिन उनके दिमाग में ऐसी बातें बिठा दी गई हैं जिसको वो नेकी समझकर, या वो गैरों के, गैर मुस्लिमों के देखी देखा कुछ ऐसे भी काम अंजाम दिए जा रहे हैं जिसकी हकीकत के बारे में उनको खुद पता नहीं होता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को भी सही सोच और समझ की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।